वेलकम बैक स्टूडेंट्स। टिमोथी जो था अब वो धीमे धीमे बड़ा होता जा रहा था साइज़ के अंदर, और उसका साइज़ एक बिग डॉग के जैसा हो गया था। और जब भी उसको वॉक के लिए बाहर लेकर जाते थे तो जो लोग थे उसको साइज़ को देखकर डर जाते थे और उनको एक अलग से ही जगह दे देते थे, जैसे कि वो पास से आराम से निकल जाए। और वो इतना बड़ा हो गया था कि वो ऑथर को जब उसको घुमाता था तो ऑथर को ही वो अपने चैन के थ्रू खींच लेता था, और डिफ़िकल्टी होती थी ऑथर को कि वो उसको अपने साथ रख सके। उसका फेवरेट जो जगह थी ड्राइंग रूम में, हाउस में, वो थी ड्राइंग रूम। और वो ड्राइंग रूम में एक सोफ़ा था जहाँ पर वो बिल्कुल कंफर्टेबल अपने आप को ही राजा समझता था, और वो सोफ़े पे आराम से बैठा रहता था और कोई भी उसको वो सोफ़े से नहीं उठा सकता था, सोफ़ा जैसे कि वो सोफ़े का मालिक हो। तिमोथी का क्लीन हैबिट्स थी, वो अपने पॉ से और को अपने फेस को स्क्रब करता रहता था, जैसे कि एग्जैक्टली कैट करती है। और जब भी, और वो कहाँ सोता था, वो जो उनका कुक का क्वार्टर था मोहम्मद, वो उसके साथ कमरे में सोता था। एक दिन क्या होता है, एक दिन ग्रैंड मदर अपने मजाकिया अंदाज में कहती है कि एक दिन ऐसा ना हो कि हम जब उठे तो हमको लगे कि हम जब देखें तो महमूद के बेड में महमूद तो दिखाई नहीं देगा, बस महमूद के क्लोथ्स एंड शूज़ दिखाई देंगे। ऐसा वो इसलिए कहती है क्योंकि जो टाइगर है वो बहुत ही ज़्यादा इलाज हो रहा था, बड़ा होता जा रहा था, और वो महमूद के साथ रह रहा था। तो उनको ये डर था कि ऐसा ना हो कि वो महमूद को एक दिन खा जाए और महमूद ना मिले, और महमूद की जगह उनको उसके महमूद के कपड़े मिले। तो ग्रैंडफादर बोलते हैं कि नहीं, ऐसा नहीं हो सकता है, तिमोथी ऐसा नहीं करेगा। मगर तिमोथी ने के जो हरकतें, बिहेवियर थे, वो चेंज हो रहे थे। एक दिन उसने आसपास की जो कैट थी उनको भी खा लिया था, और जो लोग के डॉग थे, डॉग और कैट के पीछे वो चेस करता था, जहाँ पर उसको दिख जाता था वो उनके पीछे पीछे जाता था। जैसे उनको लग रहा था, ऑथर की फैमिली को लग रहा था कि यस, ऑथर की तिमोथी के बिहेवियर में चेंज आ रहा है, और उसको अब ह्यूमंस और पैट्स, जो एनिमल्स जो है, वो चाहिए खाने को। और कभी कभार तो एक दिन ऐसा भी हुआ था, जब वो सो गए थे तो रात में जब उनको बाहर बहुत तेज़ आवाज़ सुनाई थी, और जब उन्होंने बाहर उठ के देखा तो उन्होंने देखा जो पोल्ट्री फार्म की जो हैंस थी वो सारी